प्यारे बच्चों, एक बार हम फिर से नए सारे खिलौने लेके आ गए हूँ। बहुत सारे खिलौने, ये देखिए, बहुत सारे खिलौने हैं। तो इसमें जो है एक नया खिलौना आ गया है। ये देखिए, पहले आपने इसको देखा होगा। इसके साथ ये रिमोट था, ठीक है। और हमने एक नई गाड़ी ला लिया है। ये नई गाड़ी है। अभी एक और हो गया, ठीक है। इसका रिमोट ये है। अभी इसको हम सब चला के दिखाएंगे। बहुत बढ़िया, अच्छे से चलती है। तो चलिए हम सब दिखाते हैं। यहाँ पर क्या क्या खिलौने हैं, बहुत सारे हैं। और ये सारे खिलौने किसका है? ये सारे खिलौना है अयांश का। ये है अयांश बैठे हैं, इनके पास बहुत सारे खिलौने हैं, इसलिए बहुत खुश नजर आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं इनके पास क्या क्या खिलौने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये जो रिमोट है, एक इस वाले, ये जो रिमोट है, इसकी जो कार है, अभी हम उसको लेके आ रहे हैं। इसके साथ भी एक कार है, वो भी बहुत बढ़िया है। और ये इसके साथ ये रिमोट है, और ये इसके साथ है, ठीक है। तो और हमारे पास क्या क्या है, ये देखिए। ये ट्रक है, ये भी ट्रक है। और ये देखिए जेसीबी है। और इधर ये ट्रैक्टर है। और देखिए इधर थार है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एरोप्लेन है, ठीक है। एरोप्लेन है। और इधर देखिए साइकिल। और इधर देखिए, ये देखिए छोटे से कार है। और ये जो हाथी वाला का जो गाड़ी है। तो देखिए ये जहाज लेके आ गए हैं कि, और ये देखिए, ये देखिए ये जो गाड़ी है, ठीक है, ये इसके साथ रिमोट का है। ये जो है, ठीक है। इसको हम एक बार दिखाते हैं आपको। बहुत सारी गाड़ी हो गई है। तो देखिए बहुत सारी गाड़ी जो है आपको नजर आ रही होगी। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो ये रिमोट से ये कार जो है चलती है, उसकी स्पीड बहुत ज्यादा है। तो हम कहाँ पहुंचे थे, आपको दिखा रहे थे। ये देखिए गाड़ी, और ये है डायनासोर। और ये देखिए ट्रेन ट्रैक है। ये देखिए ट्रेन पूरी पटरी, ठीक है। यहाँ पर एक पुल बना हुआ है। यहाँ पर देखिए पुल बना हुआ है। और ये देखिए एक गाड़ी है, इसमें ये भी चलती है सेल से, ठीक है। इसके ऊपर ये चलता है, इसमें बैटरी लगती है, और ये चलता है। और एक यहाँ है डायनासोर वाली, इसको बोलते हैं डायनासोर वाली कार। और ये है। और यहाँ पर एक गेट बना हुआ है, ठीक है। तो इधर देखिए ऐसे बना हुआ है। और ये देखिए हाथी वाली जो है गाड़ी है। ये देखिए इधर देखिए हेलीकॉप्टर है, कार है। ये देखिए बतख है। और यहाँ पर देखिए ट्रेन है, छोटी छोटी 3 ट्रेनें हैं। और ये गाड़ी है, यहाँ पर एक गाड़ी है। ये बहुत सारी गाड़ी है। और ये देखिए बहुत बढ़िया गाड़ी है। और इधर जो लगे हैं सब पेट्रोल वाली गाड़ियां हैं, बहुत सारे हैं। और ये देखिए इधर देखिए ब्लॉक्स हैं। और ये भी ब्लॉक्स ही है, यहाँ पर भी ब्लॉक्स है। तो आज के पास बहुत सारे खिलौने हैं। आज तुम्हारे पास तो बहुत सारे खिलौने हैं। बहुत सारे खिलौने तुम इकट्ठा किए हो, अरे वाह। तो चलिए अब हम आपको जो ये वाली गाड़ी है स्टंट वाली, इसको चला के दिखाते हैं आपको कैसे चलती है, ठीक है। इसको चला के दिखाते हैं। इसमें जो है यहाँ पर बटन लग ऑन करेंगे इसको, यहाँ से ऑन हो जाएगा, ये ऑफ हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। इसको रखेंगे और इसका लेंगे रिमोट, ठीक है। ये रिमोट है। और ये देखिए चलना चालू हो जाएगी। इसको हम चला के दिखाते हैं आपको। चलिए देखिए इसको हम आगे आगे इस करेंगे तो आगे जाएगी, पीछे करेंगे पीछे जाएगी। और हम आगे करेंगे, देखिए आगे जा रही है। ये देखिए वो देखो चली गई, ठीक है। आप इसको हम वापस लाएंगे, देखो वापस आ रही है। घुमा देंगे तो घूम जाएगी, ये देखिए। इधर देखिए ये घूम जाएगी, इधर करेंगे फिर इसको आगे ले जाएंगे, ले जाएगी। ये देखो
बहुत तेज चल रही है। चलिए हम दूसरी चला के दिखाते हैं। ये रेड वाली, इसको बंद करते हैं और हम इसको चला दिखाते हैं। ठीक, इसको भी इस वाले रिमोट से चलाएंगे। देखिए, इसको हम आगे ले चलते हैं। वो देखो चली गई गाड़ी। अब देखो वापस आ रही है। आ जाओ, वापस आ जाओ, आ जाओ। ये देखो आ गई। देखिए मेरे पास आ गए। और इस वाले रिमोट से इसको चला सकते हैं। देखिए इस वाले रिमोट से चला सकते हैं। इस वाले रिमोट से भी चलेगी। ये देखिए, देखिए वापस आ रही है। ये देखिए मेरे पास आ गए। ठीक है, अब चलिए दोनों चलाते हैं। दोनों गाड़ी लाइन से लग गई है। अब दोनों को हम और पीछे ले गए। फिर दोनों को हम आगे लेके आ रहे हैं। ये देखिए आगे आ गए। ठीक है, फिर पीछे गई। फिर देखिए आगे आ रहे हैं। देखिए, ये देखिए, आओ जाओ, आओ जाओ। देखिए दोनों रेसिंग कर रहे हैं। दोनों चली गई। दोनों आगे ला रहे हैं। देखिए दोनों कैसे घूम रही है। देखिए, चलाओ। ये देखिए दोनों लड़ाई हो रही है। ये टक्कर हो रहा है, टक्कर हो रहा है, टक्कर हो रहा है, टक्कर हो रहा है। अरे पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ। हाँ पीछे आ जाओ। अब जाओ, लड़ो, लड़ो, लड़ो। बस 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 बस। पीछे आ जाओ। अरे बस करो, पीछे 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 पीछे। मत लड़ाई करो, मत लड़ाई करो। अरे मत लड़ो, मत लड़ो, मत लड़ो। अरे मानते नहीं हो। अरे रुको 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 रुको। हाँ दूर रहो, दूर रहो, दूर रहो। लड़ाई नहीं करना चाहिए। अरे मत जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। अरे अरे छोड़ो, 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 छोड़ो। पीछे पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ। ये तो मान नहीं रहे हैं, दोनों वो लड़ रहे हैं। अरे ये देखो फिर लड़ रहे हैं। अरे अरे मान रहे, रुको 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 रुको, अरे रुको रुको रुको। अरे रुको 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 रुको। अरे अरे तो मान रहे हैं, बहुत तेज लड़ाई कर रहे हैं। दूर दूर हो गए हैं। हाँ लड़ाई मत करना, लड़ाई मत करना। अरे फिर जा रहे हो। अरे मेरी बात मानो। अरे अरे पीछे पीछे जाओ। हाँ लड़ाई नहीं करना चाहिए। अरे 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 क्या हो गया? तुम लोग डांस करने लगे। अयांश को बहुत मजा आया है क्योंकि दोनों लड़ाई कर रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए डांस हो रहा है। हाँ वो तो भगा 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 है। इधर आ गई, इधर गई। ये देखो दोनों आमने सामने फिर हो गए, लग रहा है फिर लड़ने वाले हैं। अरे लड़ो मत, लड़ो मत, लड़ो मत। अरे पीछे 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 और पीछे। हाँ लड़ाई मत करो। अरे मानते नहीं हो। अरे मानते नहीं, पीछे हो। क्यों लड़ाई कर रहे हो? अरे छोड़ो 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 छोड़ो। अरे छोड़ो, अरे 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 ये देखो, ये देखो, ये देखो। अरे ये देखो उल्ट गई। भागा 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 भागा, भागी भागी भागी। ये वाले कहाँ का कहाँ ये गए? अरे देखो, अरे देखो, दोनों लड़ाई फिर होने वाली है। अब दोनों क्या हो रहा है? अभी दो क्या?
अब ये क्या हो रहा है? अरे वो तो ऊपर उड़ गया। ये देखो, तो बड़ा मजा आ गया आज की वीडियो में। ये देखिए बहुत सारे खिलौना है। तो प्यारे बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही आपको वीडियो मिलता रहेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।